परिवारों को आपस में नहीं लड़ना चाहिए, क्योंकि इससे हमारा ही नुकसान होगा। अरे हाँ तोते, लेकिन ये बात हमारे परिवार को कौन समझाए, जबकि वो हमारे बड़े हैं, उन्हें हमसे ज्यादा समझनी चाहिए। अरे हाँ चिड़िया, लेकिन मुझे तो ऐसा लगता है कि वो लोग स्कूल नहीं जाते, इसीलिए उनके अंदर अकल नहीं है। तोते, ऐसी बात नहीं है, उन लोगों में बहुत अकल है, लेकिन वो अपने गुस्से की आग में एक दूसरे से लड़ रहे हैं। अरे हाँ चिड़िया, तो फिर हम दोनों एक काम करते हैं, हम अपने अपने परिवारों को समझाने की कोशिश करते हैं कि वो आपस में ना लड़ें, क्योंकि इससे हमारा ही नुकसान है। अरे हाँ पिंजू तोते, तुम भी अपने घर में ऐसा ही करो और मैं भी अपने घर में ऐसा ही करती हूँ। क्या पता हमारी इस कोशिश की वजह से हम दोनों के परिवारों की लड़ाई आपस में खत्म हो जाए। वहीं उसी जंगल में एक चाचा कौवा भी थे, जो उन दोनों बच्चों की बातें चुपकर सुन रहे थे। चाचा